बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क्या आपने भी कभी ऐसी प्रॉब्लम फेस की है कि आप गाड़ी को स्टार्ट कर रहे हैं मगर गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही और आपकी गाड़ी नो क्रैंक नो स्टार्ट कंडीशन में है? तो आज की इस वीडियो में हम उन वजूहात के बारे में डिस्कस करेंगे जिनकी वजह से गाड़ी में नो क्रैंक और नो स्टार्ट जैसी प्रॉब्लम आएंगी। अगर आपकी गाड़ी में भी ऐसी प्रॉब्लम है तो वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें ताकि आप ऐसी प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकें। वीडियो स्टार्ट करते हैं। अगर आपकी गाड़ी नो क्रैंक और नो स्टार्ट कंडीशन में है तो इसकी फर्स्ट रीज़न बैटरी का लो हो जाना। अगर आपकी गाड़ी की बैटरी लो है तो आपकी गाड़ी ना क्रैंक करेगी और ना स्टार्ट होगी। इसके साथ साथ गाड़ी के दूसरे इलेक्ट्रिकल सिस्टम में भी प्रॉब्लम्स आएंगी, लाइक हेडलाइट का ना चलना, ब्लोअर फैन का स्लो स्पीड में चलना और पावर विंडो का प्रॉपर काम ना करना वगैरह। अगर गाड़ी की बॉडी ग्राउंड वायर पर रस्ट होगा या बैटरी टर्मिनल पर क्रोजन होगा या बैटरी टर्मिनल लूज होंगे तो भी गाड़ी ना क्रैंक करेगी और ना स्टार्ट होगी। सेकंड रीज़न फॉल्टी रिलेज और फ्यूज़। गाड़ी में इलेक्ट्रिकल सिस्टम की प्रोटेक्शन के लिए फ्यूज़ और लेज लगी होती हैं। अगर स्टार्टिंग सिस्टम से रिलेटेड फ्यूज़ जल जाएगा तो गाड़ी स्टार्ट नहीं होगी। अगर स्टार्टर रिले ख़राब होगी या स्टार्टर रिले टर्मिनल पर क्रोजन होगा तो भी गाड़ी ना क्रैंक करेगी ना स्टार्ट होगी। थर्ड रीज़न रेंज और न्यूट्रल सेफ्टी स्विच का ख़राब होना। ऑटोमेटिक कार्स में न्यूट्रल सेफ्टी स्विच होता है। न्यूट्रल सेफ्टी स्विच गाड़ी को पार्किंग पोजीशन में स्टार्ट होने की इजाज़त देता है, ना कि गाड़ी को ड्राइविंग और रिवर्स कंडीशन में। अगर न्यूट्रल सेफ्टी स्विच खराब होगा तो गाड़ी स्टार्ट नहीं होगी। अगर गाड़ी मैनुअल है तो इसमें क्लच सेफ्टी स्विच होगा। फोर्थ रीज़न स्टार्टर मोटर का ख़राब होना। स्टार्टर मोटर का पर्पस फ्लाईव्हील को घुमाकर गाड़ी को स्टार्ट करना है। अगर स्टार्टर मोटर ख़राब होगी तो गाड़ी ना क्रैंक करेगी और ना स्टार्ट होगी। ऐसी कंडीशन में स्टार्टर मोटर का सोलेनॉइड, आर्मेचर या कम्यूटेटर खराब हो सकता है। नंबर 5 एंटी थेफ्ट सिस्टम में प्रॉब्लम। मॉडर्न कार में ये हिफाजती फीचर है जो गाड़ी को स्टार्ट नहीं होने देता। इस सिस्टम में गाड़ी की चाबी में स्पेसिफिक कोड होता है। इमोबिलाइजर सिस्टम स्पेसिफिक कोड वाली चाबी से गाड़ी को स्टार्ट होने की परमिशन देता है। अगर गाड़ी की चाबी या इमोबिलाइजर सिस्टम में खराबी होगी तो गाड़ी स्टार्ट नहीं होगी। नंबर 6 इग्निशन स्विच का खराब होना। इग्निशन स्विच का पर्पस स्विच ऑन करने पर इलेक्ट्रिकल कंपोनेंट को पावर सप्लाई प्रोवाइड करना है और स्विच ऑफ करने पर पावर सप्लाई को कट करना है। इसी तरह सेल्फ लगाने पर स्टार्टर मोटर रिले को एनर्जाइज करना है और स्विच रिलीज करने पर दोबारा न्यूट्रल पोजीशन में वापस आना है। अगर स्विच खराब होगा तो गाड़ी ना क्रैंक करेगी और ना स्टार्ट होगी। नंबर 7 वायरिंग का डैमेज होना। अगर गाड़ी की वायरिंग ब्रोकन या डैमेज होगी तो गाड़ी स्टार्ट नहीं होगी क्योंकि वायरिंग स्टार्टिंग सिस्टम से रिलेटेड हो सकती है जिसकी वजह से गाड़ी स्टार्ट नहीं होगी। नंबर 8 ईसीएम का ख़राब होना। ईसीएम गाड़ी का ब्रेन है। अगर ईसीएम ख़राब होगा तो गाड़ी स्टार्ट नहीं होगी क्योंकि ईसीएम गाड़ी के बीसीएम को रॉन्ग सिग्नल भेजेगा। अगर सिग्नल रॉन्ग होगा या ईसीएम ख़राब होगा तो गाड़ी स्टार्ट नहीं होगी। अगर ईसीएम ख़राब होगा तो स्कैनर में नो कम्युनिकेशन जैसे फॉल्ट कोड सेट होंगे, लाइक यू कोड्स। यू कोड्स के आने का मतलब नो कम्युनिकेशन है। यू कोड्स आने पर आपको सिस्टम से रिलेटेड पावर्स और ग्राउंड को चेक करना है। ये सब रीज़न थे गाड़ी के ना क्रैंक करने और ना स्टार्ट होने से रिलेटेड। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। फॉर मोर वीडियोज़ लाइक कमेंट एंड सब्सक्राइब माई चैनल एंड प्रेस द बेल आइकन so that you get notification of new videos.